हेलो दोस्तों, वेलकम टू राज मोबाइल। और दोस्तों, ये मेरे पास है एक Realme C12 मॉडल। और इस सेट में दोस्तों, अगर हमारा स्पीकर काम नहीं करता है, यानी हमारी गानों पे आवाज़ नहीं आती है और रिंगटोन नहीं बजती है, तो इस कंडीशन में दोस्तों हमारा स्पीकर भी ओके है और इसकी सप्लाई मिसिंग है। तो इसकी सप्लाई कहाँ से आती है, चलिए दोस्तों वीडियो में बने रहें। सबसे पहले दोस्तों, ये है स्पीकर के दोनों पॉइंट, जो कि यहाँ से कनेक्ट होते हुए डायरेक्टली मेन पत्ते से आती है इसकी सप्लाई। और इसकी सप्लाई मेन पत्ते से होते हुए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये दोनों ब्लैक कलर के रेजिस्टेंस हैं, यहाँ तक आती है। आपको चेक करना है मल्टीमीटर से। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ दोस्तों मल्टीमीटर से। जैसा कि दोस्तों ये फर्स्ट वाला और ओके है, और सेकंड वाला भी दोस्तों हमारा ओके है। मैंने वीडियो इसलिए बनाई है दोस्तों, क्योंकि इसकी रिंगर की सप्लाई यहाँ से आती है। तो आपको डायरेक्टली कोई भी प्रॉब्लम आए, आप यहाँ से जंपर लगा सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें। मैं इसी तरह की दोस्तों वीडियो लाता रहूँगा।